हेलो दोस्तों, मेरे इस चैनल सिलाई सॉल्यूशन में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि घर में सिलाई करने वाले मशीनों में ज़्यादातर क्या गड़बड़ियां होती हैं और कौन से पार्ट पुर्जे ख़राब होते हैं। तो चलिए देखते हैं वीडियो को। सुई सुई को सबसे पहले ज़रूर देखना चाहिए। चाँप चाँप को देखना चाहिए अच्छी तरह से कि ठीक है या नहीं। उसके बाद दांत दांत में अगर गर्दा है उसको साफ़ कर दें। बॉबिन केस बढ़िया देखना चाहिए। नीडल प्लेट अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। बॉबिन बढ़िया रहना चाहिए। उसके बाद बॉबिन के समय समय से धागा मिलाना चाहिए। शटल रेस को खोल के साफ़ करना चाहिए। शटल को देखना चाहिए। टेंशन सेट में धागा अच्छी तरह से मिलाना चाहिए।